Hi, what's up, Archie? You're looking quite nice, baby. Too much English आज क्या चक्कर है? I'm in a very English mood today. अच्छा? मैंने आज कुछ English मंगवाया आपके लिए. वो वाला नहीं. हाँ. There is an English song. Oh. हाँ, एक गाना है. अच्छा. उसने पूरी दुनिया को नचा के रखा है. वाह. तो उस गाने को जिन्होंने गाया है, वो आज हमारे शो पे हैं. So please welcome Afrobeat superstar, Nigerian icon, the one and only you sensation, Rema. जोरदार तालियां रेमा के लिए. रेमा माय ब्रो, वेलकम टू माय शो. थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. आई एम गुड, आई एम गुड, आई एम हैप्पी. यह बुला तो लिया इंग्लिश बंदा, बात क्या करूं मैं. हाउ इज योर ट्रिप गोइंग ऑन ब्रो? Amazing. It's hot, just like Nigeria. Oh, wow. Yeah. You know, you have huge fan following in India. Yes. Yeah, so many people are making reels on your song. Okay. So, मैं अपने दर्शकों को बता दूं, ये अकेले ऐसे नाइजीरियन स्टार हैं जिनका सॉन्ग जो है यूएस की बिलबोर्ड टॉप 10 में शामिल था. जोरदार ताली होने चाहिए. और सिर्फ यही नहीं, काम डाउन ऑफिशियल मेना चार्ट में नंबर 1 पे रहा है, उसके लिए भी ताली होनी चाहिए. और इसके अब तक 400 मिलियन व्यूज हो चुके हैं, जिसमें सबसे ज्यादा व्यूज इंडिया से आए हैं. देखिए रेमा ब्रो, यू आर जस्ट 23 एंड यू हैव अचीव्ड सो मच. माय गॉड, यू नो, एंड नाउ आई वांट टू कांग्रेचुलेट यू ऑन योर न्यू अचीवमेंट टू बी एट माय शो. कांग्रेचुलेशन. It's a great honor. I'm grateful. Thank you, bro. I'm grateful. मैं अपने ऑडियंस को बता दूं, इन्होंने इंस्टाग्राम पे ना एक फ्री स्टाइल वीडियो डाला था जिसको देखने के बाद इनको रिकॉर्डिंग डील मिली. I feel like whatever I need right now just comes to me. Wow. At this point in time. Actually. You have girlfriends? No. I don't have a girlfriend. You're such a huge star, man. What are you doing? You're wasting your time. I'm not wasting my time. I feel like in this point in my life, it's quite confusing because there's so many girls. Oh. Yeah. But no, this is the right time to make girlfriends. After 40, cells become, I mean, you. Acha, Calm Down jo gana hai, itna super duper hit hai. The whole world is making deals on it. Did you check some Indian fans? If I text which one you find most funniest reel on your song? Funniest reel. You know the guy from France that takes people's phones and be like, hey, that guy. Rema, I saw your video. It mostly shot in the house only, you know, on the sofa, on the couch. Was it because of some budget issue or you were too shy to dance in the public? It was because that was actually how it happened in real life. So wow. We're just trying to recreate it. Very nice, actually. Video. Yeah. So the model who were dancing on the song, you hired professional models or all they were your neighbors? Some people were models, some people were just my friends in the video. Wow. Just friends? Yeah. Not more than friends? Models and friends. Yeah. Okay. अभी हाल ही में ना रेमा ने मुंबई, दिल्ली और हैदराबाद में अपना इंडिया टूर कंप्लीट किया है. Rema, I saw the clips on Instagram. You danced with Nora Fateh, you know? Yeah. Yeah. So whenever I get a chance to dance with Nora, you know, I got threatening calls from my wife. Oh, wow. Yeah. So when you were dancing with Nora, did you get any threatening call from your girlfriend or whatever? No, because I don't have a girlfriend, so there are no threats. But it was really amazing seeing her on stage and, you know, putting me on Afrobeat's made by Guru. So it was really amazing teaching me the dance and everything. It was beautiful and I appreciate that. And I'm very grateful. I love you guys so Thank much. You. Rema, have you tried any Indian dish, any Indian food? Yeah. I think so far my favorite is tikka masala. Oh. Tikka masala? Yeah. Wow. You know, in tikka masala we put so much spices. Chilies. Yeah, yeah, you know, so next day if we use tissue paper, it catches fire. No, I mean, it's true. Rema, I heard you were wearing Manish Malhotra's outfit on your show. Yeah, and this is me by Manish. This is also Manish Malhotra? Yes. So what is Manish Malhotra wearing right now? If you are wearing... Sorry for my silly jokes. Kapil, I wanted to ask a question, Rema. What do you like most about India? I would say the people. The people are loving, the people are welcoming. That kind. Yeah. There's so much love in the air.
They're very nice, very, very helpful, very welcoming. Everywhere I went, so they embraced me like their own. So I feel so much at home. And yeah, that's it for me. Yes. Yeah. Rema, wow. You know, you are so famous in India. In future, you can also act in Bollywood movies. I hope so. I can teach you some Hindi dialogues as well. You want to learn? Okay, sure. Okay. You'll know the language and then you can really work in Bollywood. Yes. Mm. Bollywood, watch out. I'm promising. Watch out, watch out. Thank you so much, my brother. And all the best for all your future projects. Thank you. And we are eagerly waiting for your next trip to India. I can't wait. Lots of love, bro. I can't wait to be back. जोरदार तालियां हो जाए रिमा के लिए थैंक यू शुक्रिया बगीन साहब हाँ चलता हूँ मुलाकात होगी धन्यवाद अर्चना जी अब यहाँ पे एक फैमिली की तीन पीढ़ियां आने वाली हैं ये तीनों ही स्टार्स हैं बोल्ड हैं ब्यूटीफुल हैं स्टाइलिश हैं ये चाहे मैगजीन के कवर पे आए फिल्म के पर्दे पे आए या फिर किसी मंच पे आए अपने अंदाज से अपने तेवर से हमेशा चर्चा में रहे हैं प्लीज वेलकम मिस्टर कबीर बेदी गॉर्जियस पूजा बेदी एंड वेरी ब्यूटीफुल अलाया बाजी वेलकम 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 जोरदार तालियां और जी वेलकम वेलकम अलाया तालियां जोरदार होनी चाहिए कबीर सर पूजा अलाया आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है थैंक यू बहुत प्यारे लग रहे हैं आप तीनों थैंक यू और जिस तरीके से इन्होंने एंट्री ली है ना दिल खुश हो जाता है देख के लगता है रॉयल फैमिली फैशन शो पे जा रही है रैंप वॉक करने कितने प्यारे लग रहे हैं सर आइए बहुत बहुत स्वागत है आइए प्लीज कबीर सर की आप पर्सनैलिटी देखिए क्या हाइट क्या फिटनेस क्या लुक और क्या दमदार आवाज है लड़कियां जो क्वालिटीज अपने बॉयफ्रेंड और हस्बैंड में देखती है ना वो सारी इनमें मौजूद है एक्चुअली इसीलिए इनके हिस्से में आई भी ज्यादा है तो, सर बहुत अच्छा लग रहा है आपको आज हमारे शो पे देख के पहली बार आप हमारे शो पे आए हैं कपिल तुमने मुझे बहुत खुश किया क्योंकि तुमने मेरी पूरी फैमिली को बुलाया है एक साथ कपिल शर्मा के शो पे कोई छोटी बात नहीं बहुत बड़ी बात हमारा हमारा सौभाग्य है आप आए मैं बहुत ही खुश हूँ बहुत ही खुश शुक्रिया सर थैंक यू फॉर कमिंग सर एक बात पूछनी थी अर्चना जी का भी बहुत सारी लेडीज का सवाल था जेंट्स का एक्चुअली ज्यादा है वो बोलते हैं कि आप पे इतनी लड़कियां मरती हैं तो ज्यादा आपकी इंग्लिश से इंप्रेस होती है कि आपकी फिजिक पे मैं भी सोच रहा हूँ कि फिर उसी हिसाब से काम करूँ कि मैं अपनी भाषा पे काम करूँ या कोई काम करने की जरूरत नहीं कपिल क्योंकि जो भी मेरे साथ हुआ हुआ आज ज्यादा लड़कियां आप पे मरती है कि बस पूरी फैमिली इतनी ब्यूटीफुल है ना आप पूजा जी को देख लीजिए क्या मेंटेन किया हुआ है इन्होंने इन आपको देख के ना मुझे सिजलर की याद आ जाती है आप किसी रेस्टोरेंट में बैठे हो ना तो सिजलर जाता तो एक बार आदमी घूम कर जरूर देखता है कि किसके प्लेट में जा रहा है कपिल मैं ये बोलना चाहती हूँ कभी लोग मुझे कहते हैं योर डॉटर इज सो हॉट मुझे देख के कहते हैं योर सो हॉट कुछ कहते हैं योर फादर सो हॉट आई फील लाइक पूरी ग्लोबल वार्मिंग का कारण हमारा फैमिली है इसमें कोई शक नहीं मामा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया आपको हमने पहली बार देखा था जो जीता भाई सिकंदर में आमिर खान साहब ने इन्हीं को देख के पहली बार बोला था ओ तेरी उसके पूजा का एक शो आता था जस्ट पूजा जिसमें ये बहुत सारे सेलिब्रिटीज का इंटरव्यू लेती थी कभी आपने सोचा था बड़े बड़े सेलिब्रिटीज का इंटरव्यू लेते लेते एक ऐसे शो में जाएंगी जहां पे एक नॉन सेलिब्रिटी मोर पॉपुलर देन सेलिब्रिटीज आपका इंटरव्यू लेगा ओहो छोटा मुंह बड़ी बात माफ कीजिए अच्छा आप देखिए कबीर सर की डॉटर पूजा पूजा की डॉटर अलाया खूबसूरती में इजाफा जो है लगातार होता जा रहा है इसीलिए बोलते हैं पेड़ अच्छा हो फल भी अच्छे लगते हैं पूजा आपके घर में आपके पापा इतने हैंडसम है जब आप कॉलेज में थी किसी लड़के की हिम्मत होती थी आपको प्रपोज करने की कि कबीर सर की फोटो देख के खुद ही अपने आप को रिजेक्ट कर लेते कि नहीं यार उनके पापा देखो और हम कहाँ हैं लड़के डरते थे क्यों they used to all look and say is he a man or is he a mountain you know they used to look at him like this huge big man and जब मैं इंडस्ट्री में आई और सब लोग कहते थे कास्टिंग काउच है you know बच के रहना etc I think इंडस्ट्री इतनी घबरा जाती थी पापा को देख के उनकी कद उनकी हाइट उनकी पर्सनैलिटी देख के किसी की हिम्मत नहीं हुई you know to even approach me in that manner so I think आपको इस बात का दुख है I think I've done well for myself. मेरे मंगेतर बैठे हैं वहाँ पर आज मानिक कॉन्ट्रैक्टर हेलो वेलकम वेलकम एंड इट्स बीन अ वंडरफुल जर्नी इट्स बीन अ वंडरफुल लाइफ
अच्छा, इनकी सारी फैमिली जो है इनमें एक बड़ा अच्छा रिलेशनशिप है, एक दूसरे के साथ दोस्तों की तरह रहते हैं। तो आप अपने बॉयफ्रेंड के बारे में कभी आप अपने पापा को बताती थी कि खुद ही अपनी गर्लफ्रेंड में बहुत बिजी थे? मतलब आप शेयरिंग इज केयरिंग, शेयरिंग इज केयरिंग। वो यू नो अपनी जिंदगी हमारे साथ शेयर करते थे, मैं तो अपनी जिंदगी हमेशा पापा के साथ भी शेयर करती। सो इट्स अ वेरी ओपन फैमिली एंड इट्स एंड पापा के वैल्यू सिस्टम्स जो है, पापा और मम्मी के दोनों के जो वैल्यू सिस्टम्स है वो ये है कि अगर कोई हमारे जिंदगी में आए हैं और एक हिस्सा बन चुके हैं ऑफ आर फैमिली और आर लाइफ इन सम मैनर, वी डोंट डिसरिस्पेक्ट देम व्हेन दे लीव, वी कीप द फ्रेंडशिप्स, वी कीप दैट इक्वेशन। तो जैसे कि अलाया के पापा जो है अभी तक मेरे वेरी गुड फ्रेंड है एंड वी मीट ऑल द टाइम, वी हैव डिनर्स। हिज करंट वाइफ लायला जो है वो भी हमारे करीब है। तो फॉर अस आवर फैमिली गेट्स बिगर, व्हिच इज वेरी इंटरेस्टिंग, यू नो। कपिल जी, कभी कभी ऐसी समस्याएं हो जाती हैं, सिचुएशंस हो जाते हैं, लोग बदलते हैं, सिचुएशन बदलते हैं और ये सफर पूरा नहीं हो सकता। सोचने वाली बात है कि उसके बाद अगर पार्टिंग जरूरी है और हमेशा पेनफुल होता है, उसके बाद क्या? अगर उसके बाद एक फ्रेंडशिप का रिश्ता रखा जा सके तो सबसे बेहतर एक्चुअली। और मैं गर्व से कह सकता हूं कि मैं अपनी सारी एक्सपीरियंस के साथ फ्रेंड रहा हूं सेपरेशन के बाद भी। वेरी नाइस। अलाया, अब आप इतनी अच्छी अच्छी फिल्में कर रही हैं, आप अपनी मम्मी से एडवाइस लेती हैं फिल्में करने से पहले? नहीं, मैं एक्चुअली व्हेन इट कम्स टू फिल्म्स या करियर, मैं सिर्फ अपने टीम से एडवाइस लेती हूँ एक्चुअली। डिस्कशन इसलिए वो सफल है। इंटरनेशनली फेमस है, अलाया का काम तो सब देख चुके हैं, शी इज अ फिनोमिनल एक्ट्रेस, अलग अलग फिल्म अलग अलग कैरेक्टर्स को निभाया है, शी इज अमेजिंग। Somehow skipped one generation, came down. So she had to take tips from this generation. पर आप जब फिल्में करती थी, आप कबीर सर से पूछती थी? Well, नहीं नहीं, पूजा उस वक्त मेरे साथ अमेरिका में रह रही थी, अच्छा, हाई स्कूल कर रही थी, और इसका मन बना कि मुझे बॉम्बे वापस जाना है। अच्छा जी। उस वक्त एक फिल्म मेकर थे जगमोहन मुंद्रा, जिन्होंने इसे एक फिल्म ऑफर की। अच्छा जी। तो मैंने कहा पूजा ये फिल्म मत करो, अगर एंट्री करनी है इंडस्ट्री में प्रिपेयर करके, पूरी तैयारी करके एक अच्छा बैनर लेके एंट्री करो। इसने कहा नहीं मैं करूंगी, जिद्दी हमेशा थी। बट दैट्स अ रीजन फॉर दैट। वजह थी कि ये इंडिया वापस जाना चाहती थी इस फिल्म के बहाने। अच्छा। और वही किया उसने, जगमोहन की फिल्म एक्सेप्ट की, यहाँ आई, विश्कन्या बनाई, और हालांकि ये फिल्म नहीं चली फिर भी उसको जो जीता वही सिकंदर मिली, जिसमें बहुत सफल रही। एक्चुअली बहुत बहुत प्यारी फिल्म थी। पूजा, जैसे आप जब आई ना, आप जो जीता वही सिकंदर में, तो इतना आपका क्रेज बढ़ गया था लड़कों में, और कबीर सर का क्रेज तो हमेशा से रहा है ये लड़कियों के बीच में। कभी आपके स्कूल में ये गए हों पेरेंट्स टीचर मीटिंग के लिए, तो बगल वाले स्कूल की टीचर भी आ जाती होंगी देखने की कबीर साहब आए। इसलिए उन्होंने मुझे बोर्डिंग स्कूल पे भेजा था। अच्छा। फार अवे अप इन द माउंटेंस। तो स्कूल आते ही नहीं थे? Of course, aate the, and you know, all the mothers would obviously say, you know, your father's so handsome. Forget that. Italy jaati thi. Papa bahut bahut mashhoor hai Italy mein. Aur wahan pe main jaati thi, to sare Italian ladies jo hai, aake bolte the, we love your father, love your father. I want to have his child. Aise nahi bolte bachchon ko. Dekhiye, mera career waqai bahut antarrashtriya career raha hai. बॉलीवुड, हॉलीवुड, यूरोप, और यूरोप में एक सीरीज थी सैंडोकान, जिसमें मैंने हीरो का रोल किया था जी। 6 घंटे की सीरीज थी, और इस सीरीज ने मुझे यूरोप भर में मुझे स्टार बना दिया। और स्टोरी जो बहुत मशहूर हुई कि स्पेन में वहाँ बहुत ही मतलब बीटल मेनिया चल रहा था, मेरे आसपास हजारों लोग आ रहे थे, और एक औरत ने चिल्लाया आई वॉन्ट टू हैव योर बेबी, और ये कहावत पूरे पेपर्स में आ गई स्पेन में, and I want to have your baby एक स्लोगन बन गया। आपका क्या रिएक्शन था ये लाइन सुनने के बाद? मेरा रिएक्शन था, ये लाइन ने ध्यान तो खींचा ही होगा आपके। मैं इतनी ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटियां नहीं ले सकता हूँ। कबीर सर, ऐसा होता ना कि कोई बड़ा हैंडसम लड़का है 18-20 साल का, तो मोहल्ले वाले आसपास वाले बड़ा बोलते ना कि तुझे तो हीरो बनना चाहिए, तो आपको बोलते थे आपके आसपास वाले कि आपके मन में शुरू से था कि मुझे एक्टर बनना है? नहीं, मुझे कोई ऐसी तमन्ना नहीं थी। मैं जब बम्बई आया, मैं फिल्म मेकर बनने के लिए आया था। अच्छा जी। क्या था, मेरे पेरेंट्स
फ्रीडम फाइटर थे और कल्चरली बहुत अमीर थे, इंटेलेक्चुअली बहुत अमीर थे, लेकिन पैसे नहीं थे उनके पास. अच्छा जी. लेकिन बहुत सैक्रिफाइस करके उन्होंने मुझे मशहूर सेंट स्टीवेंस कॉलेज दिल्ली में एडमिशन मिली. अच्छा. लेकिन एडमिशन के पैसे नहीं थे मेरे पास, तो पैसे कमाने के लिए मैंने ऑल इंडिया रेडियो के साथ काम शुरू किया. ऑल इंडिया रेडियो के साथ काम शुरू किया और फिर वहाँ कई किस्से हुए. मैंने बीटल्स का इंटरव्यू किया, वो सब किया. सर वो बड़ा मजेदार किस्सा था, बीटल्स ग्रुप जब इंडिया आया वो किसी को इंटरव्यू नहीं दे रहे थे इंडिया में, अपना शेड्यूल खत्म करके निकलना था उनको, और इन्होंने जाके उनके मैनेजर को बोला कि देखिए मैं ऑल इंडिया रेडियो की तरफ से हूँ, गवर्नमेंट अनाउंस कर चुकी है आपकी इंटरव्यू मेरे साथ. सर इस उम्र में इतनी आपने जो साजिश रची उस समय वो बड़ा कमाल का किस्सा था. सर मैं चाहूंगा कि आप प्लीज हमारे दर्शकों को बताएं. मैं बीटल्स का सबसे बड़ा फैन था, तो जब मैंने सुना कि बीटल्स दिल्ली आए हैं, मैंने ठान ली कि मैं जाके उनका इंटरव्यू करूंगा, किसी तरह का मिल कराऊंगा. दिल्ली में ठहरे हुए थे, लॉबी में सारे जर्नलिस्ट ढूंढ रहे थे बीटल्स को. मुझे पता था कि मुझे मैनेजर को कैच करना है. दो घंटे बाद मुझे मैनेजर दिख गया और मैंने उसको कहा कि देखिए मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से हूँ और सरकार ने अनाउंस कर दिया है कि आज 10 बजे बीटल्स का इंटरव्यू होगा. उनका Nonsense. The boys will not give any interview to anybody. I said, no sir, I'm a big Beatles fan. अगर ये नहीं करेंगे सरकार के साथ बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी. उसके पहले उनके साथ कुछ हुआ भी था ना, सब फिलीपींस में जो शो करके आए थे. वो क्या था, फिलीपींस में उन्होंने एक शो किया था, उसके बाद फिलीपींस के जो रूलर थे उन्होंने बीटल्स को कहा आप हमारे घर आइए और हमारे बच्चों के लिए गाने गाइए. बीटल्स ने रिफ्यूज कर दिया, तो बीटल्स के पीछे पड़ गए और बीटल्स को जल्दी फिलीपींस से निकलना पड़ा और इसलिए दिल्ली पहुंचे थे. तो मुझे पता था क्योंकि आई एम अ बीटल्स फैन कि फिलीपींस में इनकी बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, इसलिए मैं गवर्नमेंट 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 कहता रहा क्योंकि मैं जानता था कि यही पॉइंट है उनकी वीकनेस. और इवेंचुअली जब मैं ब्रायन एप्स्टाइन को मिलने गया, वो पता नहीं उसकी हालत तबीयत खराब थी क्या था, उसने कहा आई कांट डू दिस कम विद मी. दरवाजा खटखटाया, पॉल मैकार्टनी दरवाजा खोला. गुड गॉड. और उसने कहा बॉयज डू मी अ फेवर, गिव दिस चैप एन इंटरव्यू. एंड आई वाज इन विद द बीटल्स इन द होटल रूम, ऑल फॉर द बीटल्स, द बिगेस्ट म्यूजिशियंस ऑन द प्लैनेट, सिंबल्स ऑफ द 1960s. दैट वाज अनदर उदयपुर मोमेंट फॉर मी. वाओ. आई फेल्ट आई हैड डाइड एंड गॉन टू हेवन. वहां तो क्या हुआ, ये इंटरव्यू ले लिया, ब्रॉडकास्ट भी हुआ. एक हफ्ते बाद मैं जब गया ऑल इंडिया रेडियो के पास कॉपी देना इंटरव्यू की, उन्होंने मिली नहीं. इंक्वायरी लॉन्च की, पता चला उन्होंने किसी और का इंटरव्यू मेरे इंटरव्यू के ऊपर रिकॉर्ड कर दिया था. ओह माय गॉड. और ये मतलब मुझे इतना सदमा पहुंचा कि मैंने कहा मैं इन लोगों के साथ काम नहीं कर सकता हूँ. और 700 रुपये जो मेरे पास थे, ट्रेन पकड़ी और बम्बई आया टू बिकम अ फिल्म मेकर. तो एक्टिंग का मैंने सोचा भी नहीं था. प्रणाम कबीर जी. अरे जी कैसे हैं आप? बहुत बढ़िया, शुक्रिया. नमस्ते पूजा जी. नमस्ते अलाया. नमस्ते. यो यो अलाया क्या होता है? मैं जेनरेशन के हिसाब से सबको ग्रीट कर रही हूँ. अर्चना जी आपको तो दंडवत प्रणाम. तेरे को मालूम है कप्पू? हाँ. ये हड़प सभ्यता से है. हड़प सभ्यता नहीं, हड़प्पा. नहीं नहीं, ये किसी की सभ्यता हड़प के बैठी है ना, इसलिए बोल रही थी. मैं सच्ची में ऐसी फिट फैमिली की तो देखी इसने, एक बार जोरदार ताली हो जाए. क्या फिटनेस है आप लोग की. अभी देखो पूजा जी और अलाया आप लोग माँ बेटी है ना? यस. हाँ, लेकिन फ्रेंड्स लगते हैं. हाँ तो. Is she your good friend? You know, मेरी मम्मी बहुत गुस्सा हो जाती है अगर कोई कहे कि we are friends. क्योंकि जब से मैं छोटी थी मम्मी ने मुझसे कहा था कि I am your mother. I am not your friend. Being your mother is much better than being Very your friend. Very good. ऐसे ही होना चाहिए. मम्मी के साथ ज्यादा फ्रेंडशिप नहीं करने का. मैंने कहा I can be a friendly mother, but I'm not your friend.
मैं आपकी माँ हूँ और माँ का रोल एंड पोजीशन अलग होता है और मुझे काफी कुछ कहना पड़ेगा आपको क्योंकि मैं आपकी माँ हूँ, जो शायद आपकी फ्रेंड आपको नहीं कहेगा, लेकिन ये मेरा रोल है, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और कुछ समय में शायद यू विल हेट मी, आप शायद सोचोगे कि यू नो आई एम द वर्स्ट पर्सन जब आप टीनेजर्स में होगे खास करके, एंड फिर आप वापस मुझे प्यार करने लगोगे बिकॉज आपके जो फेजेस है आप वो फेजेस पे चलते जाओगे और मैं काफी स्ट्रिक्ट हूँ क्योंकि मेरे जब मैं छोटी थी मेरे पास कोई रूल्स नहीं थे. मेरी मम्मी जाऊँ क्या नहीं हाँ. हालांकि लंबे स्कर्ट पहन के गाड़ी में बैठते थे फिर निकाल के छोटी स्कर्ट नीचे होती थी, लेकिन नहीं नहीं आवर डेडलाइन मेरा कर्फ्यू था. मैंने अपनी मम्मी से कहा कि यू नो आपको भी ये सब कहना चाहिए मुझे कि क्या टाइम में आ सकती हूँ या आना चाहिए या किन के साथ में जा सकती हूँ. तो मेरी माँ ने कहा यू वॉन्ट मी टू टेल यू आपका कर्फ्यू है आपका ये है आपको. मैंने कहा हाँ क्योंकि माँ का ये रोल होता है. आप सही बोल रहे हैं. इनका सही नहीं मेरी गलती है. मैंने पूछ लिया सवाल. आज हम गाड़ी में बैठे थे, हम दोनों साथ में यहाँ आ रहे थे 40 मिनट के लिए. मम्मी बात करते गई करते गई करते गई करते गई, एक पॉइंट पे हम यहाँ फाइनली पहुंच गए. सर पे बोला मम्मी आपको रियलाइज हुआ है 40 मिनट से आपने एक बार भी आप साइलेंस में नहीं बैठे हो. दिस इज ऑल. नहीं नहीं अच्छी बात बोले आपका ना इंग्लिश छोड़ के बाकी सब समझ गई थी मैं. हाँ बीच बीच में आप बोलते ना वो नहीं समझी थी. लेकिन ना मम्मी के साथ फ्रेंडशिप ज्यादा नहीं होना चाहिए सर. मैंने देखे लाए हाँ मेरी मम्मी है ना कमला जी एक दिन मेरे को बोली सपना तू मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है तू ना मेरे से खुल के बात किया कर मेरे से खुल के डिस्कस किया कर तेरे जो मन में है तू बोल. मैं उसको बोली देख कमला हम लोग अभी जिस बेड पे बैठे है ना उसके नीचे मेरा छावा मुकेश छुपा हुआ है. माय गॉड मेरी माँ ने मुकेश को इतना मारा मार मार के उसके घर तक पहुंच गई वो. तो तू इतना खुश क्यों हो रही है? क्योंकि जब वो उसके घर गई ना जो अलमारी में बंद था उसके साथ मैंने टाइम स्पेंड किया. हमारा ऐसे ही रहता है. नहीं नहीं मैं आपको कुछ नहीं पूछी अभी. अलाया आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू. थैंक यू. हाँ बहुत हैंडसम नाना रखे ले आपने. एक हमारे नाना है हमारी नानी तक उनको नाना कहती है. नानी क्यों नाना बोलती है? वो दिखने में इतने अच्छे नहीं है ना तो जब भी नानी के पास जाते हैं नानी कहती नाना नाना नाना. लेकिन बहुत अच्छे आदमी है वो. उनका एक प्रॉब्लम है. हाँ उनका एक ही कान है. छोटी छोटी बात पे वो बुरा मान जाती है. क्यों? क्योंकि बात एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल नहीं सकते ना इसीलिए. अरे मैं भी कहा अपनी फैमिली लेके बैठ गई. सॉरी फैमिली लेके तो आप बैठे हैं सॉरी. बहुत अच्छी लग रही पूजा जी. बहुत आपका ये ड्रेसिंग मेरे को बहुत अच्छा लगा. पूजा जी मेरे को जाते जाते ये ड्रेस देंगे क्या मेरे को? शर्म नहीं आती तो गेस्ट से कपड़े मांगती है. सॉरी. अच्छा लगता है ऐसे? अपना 5 रुपया वापस रखो अगली बार से खुद मांगना आप. ये लो. मांगा करो ना फिर ये मेरे को डांटता है. अच्छा ओके. मेरी भी कोई रिस्पेक्ट है. नहीं मैं भी सेलिब्रिटी हूँ. सेलिब्रिटी क्या होता है? सेलिब्रिटी क्या होता है? देखो सेलिब्रिटी वो होता है जिसको दुनिया पसंद करती है. हाँ. मेरे को मेरा जीजा बहुत पसंद करता है इसलिए मैं... एक चीज मैं देखे लिए कपू. क्या? ये फिल्म लाइन में कैसा रहता है जो आदमी जैसा होता है ना उसको वैसे ही काम मिलता है. जैसे अभी यंग है क्यूट है ब्यूटीफुल है तो इन्होंने जवानी जाने मन की. हाँ. आपको पता अर्चना जी ने कौन सी पिक्चर की? कौन सी? कंडपोली राजा. ये कौन सी फिल्म है?
आपको खुद नहीं पता? नहीं। आपको पता नहीं अपने कंडे पोली राजा की है? आज रात को बैठ के देखना घर पे आप। उसमें क्या बनी है कोंडापल्ली के राजा? मेरे ख्याल से कोंडापल्ली का रोल किया। फिर एक और पिक्चर की इन्होंने, खंजर। खंजर तो आदमी जैसा रहता है, मैंने देखा उसको वैसे ही रोल मिलता है। पूजा जी, आपका गोवा में बहुत बड़ा कैफे है ना? हाँ। मेरा गोवा में बहुत बड़ा चाचा है। क्या? हाँ। वो क्या करते हैं गोवा में? वो कैसीनो है ना, वो पानी के बीच में रहते ना। हाँ। शिप, उसके सामने वो भीख मांगते है वो। कैसीनो के बाहर कौन भीख मांगता है? जो अंदर से हार के आता है। अच्छा क्या हुआ? क्या प्लेन का आवाज है आपको? नहीं, प्लेन का आवाज, प्लेन जा रहा है ऊपर से। मैं उन लोग को बाय बोल के आती हूँ। यार भाग गया। सर मैंने आपकी बुक पढ़ रहा था, स्टोरीज आई मस्ट टेल, तो उसमें मैंने ये चैप्टर पढ़ा कि जब आप इटली गए प्रवीण बॉबी जी के साथ, तो आपको भी ये आइडिया नहीं था कि आपकी सीरीज वहां पे इतनी बड़ी हिट हो चुकी है, बिकॉज उस समय ये मोबाइल फोन, इंटरनेट, मेल्स वगैरह नहीं, राइट राइट, कुछ नहीं था इंटरनेट। तो जब आप उतरे एयरपोर्ट पे लैंड किए, वो क्या नजारा था कबीर सर फिर? अब जैसे आपने कहा, मुझे पता नहीं था कि सीरीज कैसी चल रही है, तो पहुंचा इटली तो मैंने एयरप्लेन से उतर रहा था, उन दिनों में सीढ़ियां हुआ करती थी जो एयरपोर्ट प्लेन से टारमैक तक पहुंचती थी, और जैसे मैं उतर रहा था वरीन के साथ, मैंने देखा पता नहीं कुछ 100 पपराट्सी अपनी फ्लैशिंग कैमरास के मेरे सामने खड़े थे, और मैंने सोचा कौन सी सेलिब्रिटी है इस प्लेन पे, पीछे घूर के देखने लगा और प्रवीण ने कोनी मार के कहा तुम्हारे लिए, हंसो, स्माइल करो। फिर मैं स्माइल करने लगा। क्या बात है, ऐसे भी होता है बहुत। आप उस वक्त के बाद वाकई यूरोप में मुझे बहुत स्टारडम मिली और बहुत मशहूर बन गया मैं यूरोप में। अच्छा, अमेरिकन सीरीज भी आप एक कर रहे थे, वो आपने पहले कर चुके थे इससे पहले, इटालियन सीरीज से पहले? इटालियन सीरीज पहले हुई। अच्छा जी। उसके बाद मैं हॉलीवुड गया, उसके बाद मैंने जेम्स बॉन्ड की फिल्म की। जी जी जी, जेम्स बॉन्ड की फिल्म। जेम्स बॉन्ड की फिल्म करना बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह थी कि मैं पहला इंडियन एक्टर था जो जेम्स बॉन्ड फिल्म में कास्ट हुआ। वाह। और दूसरी खुशी की बात यह थी कि मुझे एक सरदार का रोल मिला। आपने पगड़ी पहनी हुई? पगड़ी पहना हुआ। तीसरी खुशी की बात थी कि जब मैं पिक्चर की शूटिंग इंडिया में हुई, लेक पैलेस में शूटिंग हो रही थी, मेरे लेफ्ट पे रॉजर मोर खड़े हैं, मॉड एडम्स हैं, जेम्स बॉन्ड एंड द लीडिंग लेडी, इस तरफ कभी ब्रोकली और फैमिली, जो मतलब जिन्होंने जेम्स बॉन्ड सीरीज फिल्म की सीरीज शुरू की, और पीछे जॉन ग्लेन डायरेक्टर हैं, आसपास सब लोग खड़े हुए हैं, सब नारे लगा रहे हैं, कबीर बेदी जिंदाबाद जिंदाबाद। मुझे लगा मैं स्वर्ग में पहुंच गया हूं यार। ये बॉन्ड फिल्म में इंडियन एक्टर यहाँ नारे लग रहे हैं इंडिया में, कितनी खुशी की बात है। एक्चुअली मैंने देखा लोग यहाँ पे इंडिया में अगर फिल्म करते हैं तो एक सपना होता है कि यार हम इंटरनेशनल भी कुछ करें, है ना, बाहर जाके। आपकी तो शुरुआत ही इटली से हो गई। अब वैसे भी लोगों को लगता है कि पर्सनैलिटी ऐसी, कभी ऐसा धोखा हुआ किसी टैक्सी वाले को कि आपको विदेशी समझ के ज्यादा पैसे मांग लिए टैक्सी वाले ने? मुंबई में हुआ आपके साथ? नहीं, ऐसा नहीं हुआ, लोग मुझे पहचानते थे। अच्छा जी। लेकिन टैक्सी की बात करें तो मुझे ये याद आता है कि मेरे पिताजी ने इतना सेक्रीफाइस किया इंडिपेंडेंस के लिए कि कई बार जब मैं टैक्सी में जाता था, उनके साथ बैठता था, कई टैक्सी ड्राइवर कहते थे पैसे नहीं लेंगे आपसे बेदी साहब, आपने देश के लिए बहुत त्याग किया। क्या बात, कितनी खूबसूरत बात है। आपको ना लेट नाइट तक आपकी बुक पढ़ रहा था, तो सुबह उठा तो मेरा बेटा है 2 साल का, वो आया, आपकी खूबसूरत इतनी पिक्चर, लंबे बाल, दाढ़ी रखी, तो त्रिशान आया और उसने आके उनको जय करना शुरू कर दिया। बाबा उनको पता नहीं क्या दिमाग में आया, इतनी मतलब उसको लगा इतनी पर्सनैलिटी आपकी। सर एक कुर्बान का किस्सा हमने आपका कोई सुना है कि आपको लग रहा था कि इस फिल्म में मैं ही मेन हूँ, लेकिन बनते बनते कोई और मेन बन गया, वो क्या किस्सा था? ये प्रोड्यूसर कुर्बान के आए थे और कहने लगे कि इस पिक्चर में 2 लोग हैं, सुनील दत्त हैं और आप हैं, क्लैश ऑफ जायंट्स, फैंटास्टिक स्टोरी सुनाई, बहुत अच्छी लगी।
लेकिन हमें एक लड़का चाहिए, लड़की चाहिए गाना वाना गाने के लिए। तो मैंने कहा देखिए, मैंने सुना कि सलीम साहब का लड़का सलमान खान बहुत अच्छा काम कर रहा है, अभी पिक्चरों में आया है, उसे ले लीजिए। तो सलमान को साइन कर दिया। अच्छा। और आयशा झुलकर को एक्ट्रेस साइन किया। पिक्चर के बनते बनते सलमान की 4 बड़ी फिल्म हिट हो गई। अच्छा जी। हमारी फिल्म में 14 गाने आ गए और हम बैकग्राउंड म्यूजिक बन गए। किस्सा कुर्सी का इनसे पूछिए। पहले तो शर्मा जी आप ना मिठाई खाइए। किस बात के लिए भाई? मुंबई में मेट्रो शुरू हो गई है। वो तो 2 महीने से चल रही है। हाँ तो मिठाई भी तो 2 महीने से चल रही है। मेरे पास ये लास्ट पीस बचा था, मुझे किसी को चेपना था, मैंने सोचा आप ही को बट मैं आपको एक सच बताऊं पूजा जी, मिठाई में और मेट्रो में एक सिमिलैरिटी है। क्या? जैसे मिठाई में खोया है, मेट्रो में भी खोया है। मेट्रो में कहाँ खोया? नहीं, मेट्रो में मेरा पर्स खोया है। अभी 2 दिन पहले मेट्रो में मेरा पर्स खो गया। अच्छा। तो इसलिए कबीर जी आपसे एक रिक्वेस्ट थी, आपका जो पर्स है ना, वॉलेट, अगर आप वो मुझे कुछ दिनों के लिए दे दें, मैं आपसे वादा करता हूँ जैसे ही उस वॉलेट में पैसे खत्म हो जाएंगे मैं लौटा दूंगा। वकील साहब, इतनी गर्मी पड़ रही है, आप मुंह पे वो क्यों नहीं लगाते? सनस्क्रीन नहीं, टेप। कितना पकड़ पकड़ बोली जा रहे हैं आप फालतू हमारे मेहमानों के सामने। पूजा जी देख लो आप। क्या देखो? क्या देख ले? मेरा प्यारा सा क्यूट सा चेहरा देख लो। अच्छा यार, बातों बातों में आई डिड नॉट इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। आई एम दामोदर जेठ मलानी। मैं इंडिया का फर्स्ट ब्लूटूथ लॉयर। मतलब? नहीं मतलब क्या हुआ, कल मेरे दांतों में एक कीड़ा घुस गया और उसने मेरा एक दांत नीला कर दिया। सो आई हैव अ ब्लूटूथ। देयर इज अ ब्लूटूथ। या मैं आपको सच बता रहा हूँ कबीर जी, आई एम नॉट जोकिंग। एक टाइम था मैं हीरो बनना चाहता था, फिर मैंने बड़े पर्दे पे आपकी फिल्म देखी और उस दिन मैंने डिसाइड किया कि मैं बनूंगा वकील। ये वकील बने थे फिल्म में? नहीं नहीं, इनको देख के मुझे पता चला कि हीरो ऐसे होते हैं, ये नहीं हो सकता। इस आदमी का कोई स्कोप नहीं है। नहीं लेकिन आज मैं आपको बताऊं, आज अर्चना जी आपसे आगे निकल गई। कैसे? नहीं मैं हाईवे पे मैंने देखा गाड़ियां जा रही थी आपकी। वो तो क्या है, हमारे सेट पे यहाँ पे खाना खुल गया था। ओह गॉड, तो इसलिए दौड़ती हुई आई है आज। वरना मैं आपको सच बताता हूँ, मैंने देखा है ये रोज इतनी फास्ट नहीं आती है, ये गाड़ी में बैठी रहती हैं, इनका ड्राइवर गाड़ी को धक्का लगाता है। मैंने कल देखा, मुझे बड़ा बुरा लगा ड्राइवर के लिए। मैं तो खुद उतरा अपनी गाड़ी से, मैं इनके पास गया, इनके ड्राइवर के पास, और मैंने ड्राइवर से कहा कि देखो परमीत भाई। ये नौकरी करना जरूरी नहीं है, आप मुझसे कहो मैं आपको दूसरी नौकरी दिलाता हूँ। तो कहने लगे नहीं मैं ये नौकरी नहीं छोड़ सकता। क्यों? क्योंकि मेरे दोनों बच्चे इस औरत के कब्जे में हैं। कबीर सर, आपने सुना होगा ना, एक शक्ल के 7 लोग होते हैं दुनिया में। तो ये है एक ही शक्ल के 7 लोग। कमाल की बात कही है आपने यार, इसमें तो बनता है। क्या? आपका चुप रहना। कबीर जी, आपकी एक फिल्म आई थी, मुझे याद है, फिल्म थी माँ बहन और बीवी। मैं उस फिल्म के डायरेक्टर को बहुत क्रेडिट देना चाहूंगा कि उन्होंने फिल्म के नाम में बीवी रखा। क्यों? वरना फिल्म की माँ बहन हो जाती। वकील साहब, हो गई आपकी फालतू बात? नहीं, और है, और है, और करूंगा। सर आप मोहन जोदारो में भी थे ना? जी हाँ।
क्या बात है यार, 4,500 सालों के बाद भी आदमी सेम फिटनेस के साथ बैठा है। वो फिल्म थी तो ये भी मेरा जोक था। पूजा जी, आप मेरे साथ डेट पे चलेंगी? आपको शर्म नहीं आती उनके पापा यहाँ बैठे हुए हैं? मंगेतर भी बैठे हैं। आप देखो आप। ठीक है, पापा बैठे हैं। तो पापा जी, आप मेरे साथ डेट पे चलेंगे? आपका दिमाग ठीक है वकील साहब? अरे नहीं, आप लोग गलत समझ रहे हैं। शादीशुदा आदमी हूँ, डेट पे क्या बात कर रहा है? नहीं नहीं सर, मैं उस डेट की बात ही नहीं कर रहा। हाँ। मैं तो कोर्ट के डेट की बात कर रहा हूँ। मेरा छोटा सा काम है। अच्छा। आप एक बार बस कोर्ट में आइए, जज साहब के सामने आपको कहना है कि हाँ 8 तारीख की शाम को रमेश मेरे घर पे था, मेरे साथ था। कौन रमेश? रमेश मेरा एक क्लाइंट है। हुआ क्या, रमेश निर्दोष है, उसने कुछ किया नहीं है। एक दिन रात को रमेश सड़क पे चलता हुआ जा रहा था, सामने से एक अमीर आदमी आ रहा था। जब दोनों ऐसे गुजरे तो रमेश से वो अमीर आदमी का पर्स चुर गया। तो आप आगे गवाही दे देंगे ना तो रमेश बच जाएगा। तो शर्म नहीं आती आपको चोर का साथ देते हुए? नहीं, मुझे नहीं आती। मुझे जहां से पेमेंट आती है वहां से मुझे शर्म नहीं आती। वकील साहब, मैंने आपको कितनी बार बोला है, इतनी धूप पड़ रही है, आप सर पे सनस्क्रीन लगाया करो। धूप पड़ रही है तभी आपका दिमाग खराब हो गया। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं कोई सीजनल बेवकूफ नहीं हूँ। आप बारिश के मौसम में भी मुझसे मिलिए, मैं सेम बातें करता हूँ। लेकिन अलाया जी, मैंने आपका इंस्टा का ग्राम देखा। आप फिटनेस में बहुत काम करती हैं। कोशिश करती हूँ। मुझे देख के बड़ा अच्छा लगा। मैं आपको सच बताऊं, मैं भी अगर चाहूँ ना मैं पतला हो सकता हूँ, लेकिन वो तो एक आदमी की जान पे आ गई है, इसके लिए मैं पतला नहीं हो रहा। मतलब किसकी? बेसिकली हुआ क्या है, मेरा एक क्लाइंट है, उसको जज साहब ने फांसी की सजा दे दी है। अब जब उससे पूछा गया तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो वो कहता है मैं दामोदर को पतला देखना चाहता हूँ। अब अगर मैं पतला हो गया तो वो बेचारा ये नहीं चाहता मैं। वकील साहब, आप अपने आप यहाँ से जाएंगे कि मैं आपके टकले पे चढ़ के नाचूं अभी यहाँ पे? हैं? इतनी स्पेस तो शायद नहीं होगी, पर एक मिनट, मैं जा रहा हूँ। लेकिन तो जाने से पहले मैं आप दोनों से एक बात शेयर करना चाहता हूँ। आपने कभी सोचा कि ये हम यहाँ पर बैठ के, यहाँ सोफे पे बैठ के हम बातें कर रहे हैं, लेकिन स्टेज इन लोगों ने इतना आगे तक बना दिया है बड़ा सा। क्यों? क्यों? क्योंकि अगर हमारा मन करे कि हम तीनों यहाँ पे एक डांस स्टेप कर लें छोटा सा, तो जगह रहे। चलिए मुलाकात होगी। ये आपकी मिठाई लेंगे आप। पूजा, आप हमारे शो पे पहली बार आई हैं। अलाया को पता है, कबीर सर आपको मैं बता दूं, हम ना कुछ फोटोग्राफ्स आपके जो आप अपने फैंस के लिए डालते हैं वो निकाली हमने सोशल मीडिया से। नीचे कमेंट्स बड़े मजेदार आते हैं हमारी जनता के, प्लीज हैव अ लुक। कबीर सर, आप यहाँ पे आना चाहते हैं? यहाँ से क्लियर दिखेगा आपको। ओके, आइए प्लीज दिखाइए। कबीर सर ने फोटो डाला है, बड़े ब्यूटीफुल पिक्चर सर। हैप्पी बर्थडे टू मी, थैंक यू ऑल फॉर योर वार्म विशेस, आई एम मोस्ट टच्ड, इट्स बीन क्वाइट अ राइड। ये कहाँ की फोटो कबीर सर? इटली की। जी दिखाइए नीचे कमेंट्स। वहां पे ऐसे वाइन लेके गाड़ी चला सकते हैं? मैं चला लेता हूँ। हमारे यहाँ तो ड्राइव थ्रू में बर्गर ही मिलता है, ये कौन सी जगह है जहाँ ड्रिंक भी देते हैं? ट्रैफिक वाला चलान काटेगा तो बोलेंगे मैं पी नहीं रहा, देने जा रहा हूँ। ये कौन सी ऐप है जिसमें कैब बुक करो तो कबीर बेदी लेने आते हैं? और दिखाइए, पूजा जी ने फोटो डाला है, पिक द आउटडोर डाइनिंग टेबल इन माय योगा होम एज द परफेक्ट स्पॉट गोवा होम टू शूट द गोवा। मैंने क्या बोला? योगा। माय, अच्छा सॉरी, योगा कर रही थी मेरे लगा। अच्छा, वो वाई मैंने इधर में एडजस्ट कर लिया होगा। तो आइए नीचे कमेंट्स देखते हैं। लड़की खूबसूरत हो तो वो चाहे डाइनिंग टेबल पर योगा करे या योगा मैट पर डिनर करे, अच्छी ही लगती है। लगता है इनके कुक ने इनसे कहा था कि आप टेबल पे बैठो, मैं खाना लगाता हूँ। आप ध्यान लगाने बैठी हो लेकिन आप अच्छों अच्छों का ध्यान भटका दो।
आप ऐसे ध्यान लगाती हो और मैं ऐसे पान लगाता हूँ। बहुत बढ़िया। और दिखाइए अलाया, ये इतना सारा क्यों लिखा है आपने? मैं बहुत टर्म बात टर्म करती, बहुत लिखती हूँ। वेरी नाइस, मैंने पढ़ लिया। आइए नीचे कमेंट्स पढ़ते हैं। अर्ज किया है अलाया, कल तुम्हारे कारण मैं सो नहीं पाया। बस इसी फिक्र ने मुझे पूरी रात जगाया कि मेरे बाबू ने थाना थाया कि नहीं थाया। उसको किसी ने रिप्लाई किया, तुम वही आदमी हो जिसे पुलिस ने फुटपाथ से उठाया। और दिखाइए, जब मेरी ज्यादा हो जाती है तो मेरा दोस्त भी मुझे पूछता है, बता कितनी उंगलियां हैं। और दिखाइए, कबीर सर ने फोटो डाला, सर ये किसने पकड़ा हुआ आपको? इटालियन एम्बेसी में, ये इटालियन, वाकई इटालियन मरीन पुलिस में है। अच्छा जी, आइए नीचे कमेंट्स देखते हैं। हमारे यहाँ भी फूफा जी को डांस के लिए ऐसे खींचते रहते हैं और वो मना करते रहते हैं। अगर 70 की उम्र में भी हॉट दिखना गुनाह है तो गिरफ्तार कर लो इन्हें। बहुत बढ़िया। दो पुलिस वाले बेदी को कैदी बनाते हुए। हमारे इंडिया में वर्ड प्ले करने वाले बहुत हैं, ऐसा करते हैं। और दिखाइए, पूजा ने फोटो डाला है, प्लेइंग ए क्वीन ऑफ इजिप्ट इन ए फिल्म, बस एंचेंटिंग एक्सपीरियंसिंग स्पेक्टेकुलर। ओ हो, लग्जर टेम्पल एंड किंग टुटाखमेन, टुटाखमेन टॉम्स। बड़ी आप तो इंग्लिश में भी इंग्लिश लिखती हैं, पता मतलब सिंपल इंग्लिश होती है कि टू द प्रिंसिपल टाइप, ये तो बहुत मुश्किल है। सीधे कमेंट्स ही पढ़ते हैं हम। ये इजिप्ट पहुंच गई हैं, अब वहां मम्मी ही नहीं पापा भी जाग जाएंगे। मुझे नहीं पता था कि इजिप्ट में भी कुतुब मीनार है। उसको किसी ने रिप्लाई किया है, हमें भी नहीं पता था, कोई पी कर कमेंट कर रहा है। और दिखाइए, मुझे समझ नहीं आ रहा इनके पीछे जो इतनी बड़ी पेंसिल है उससे कौन लिखता होगा। फिर रिप्लाई है, लगता है ये भी पीकर कमेंट कर रहा है। ओह, कौन है जो गर्मियों में इतनी पी रहा है। और दिखाइए, अलाया ने फोटो डाला, बी कैंडिड मैन लुक आउटसाइड द विंडो, बी कैंडिड लुक आउटसाइड द विंडो एंड स्माइल लाइक समबडी इज ब्रिंगिंग यू अ प्लेट फुल ऑफ क्रोसांस। एक आध वर्ड तो इनकी फैमिली वाले ऐसा यूज कर ही लेते हैं जो हमारे पल्ले ही नहीं पड़ता। ये क्या है? फ्रेंच, फ्रेंच है, क्रोसां। क्या होता है ये? खाने वाली चीज है कोई? समोसा। अच्छा अच्छा, समोसा। सीधा समझा देते, फ्रेंच समोसा, फ्रेंच समोसा। आइए, वेरी नाइस पिक्चर। आइए कॉमेंट्स देखते हैं। बड़े होटल में नींबू पानी भी सजा के देते हैं और 800 रुपए ले लेते हैं। मेरा बाहर शिकंजी का ठेला है, 20 रुपए का गिलास है, लोग उसमें भी उधार कर जाते हैं। खूबसूरत लड़की कैप्शन में कुछ भी डाले अच्छा ही लगता है, हमारे कैप्शन में तो लोग स्पेलिंग मिस्टेक निकालने लग जाते हैं। और दिखाइए, ऐसी लड़कियां बिना ऑर्डर करे 2 घंटे भी बैठ जाएं तो कोई कुछ नहीं कहता, हम 2 मिनट भी बैठे तो वेटर 4 बार ऑर्डर लेने आ जाता है। और दिखाइए, कबीर सर और रेखा मैम टुगेदर विद रेखा आफ्टर लॉन्ग टाइम एट प्रियंका चोपड़ा ब्यूटीफुल वेडिंग रिसेप्शन। आइए नीचे कमेंट्स देखते हैं। आपकी फिल्म याद आ गई इनके साथ, बड़ी मजेदार थी। कबीर जी, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, मुझे आपके लिखे हुए सारे दोहे बहुत पसंद हैं। ये तो बड़ा खराब वाला था। जिसके हाथों में ऐसी रेखा हो वो तो किस्मत वाला होगा ही। बहुत बढ़िया, वाकई बहुत बढ़िया। ये फोटो देखकर वो गाना याद आ रहा है, रे कबीरा मान जा। और दिखाइए, रेखा जी इनसे दूर रहो, ये वही आदमी है जिन्होंने आपको मगरमच्छ के आगे धक्का दिया था। खून भरी मांग ना, खून भरी मांग। दिखाइए और, ए न्यू डे ए न्यू सेट ऑफ इमेजेस। आइए नीचे कमेंट्स देखते हैं। लड़कियां ऐसे सर पकड़े तो बोलते हैं तुम्हारी नींद पूरी नहीं हुई, लड़के पकड़े तो बोलते हैं रात को ज्यादा हो गई। अलाया, ज्यादा दर्द हो रहा है तो हेड मसाज के लिए मैं घर आ सकता हूँ? ओह गॉड, किसने रिप्लाई किया है, मेरे दादाजी को गठिया का दिक्कत है, उनकी भी मालिश कर दोगे? और दिखाइए, बहुत बढ़िया।
मैं भी एग्जाम में ऐसे ही बाल सेट करने के बहाने दूसरे के पेपर से देख लिया करती थी। पड़ोस की थाली में 12 नान देखकर परेशान होती अलाया। अर्चना जी की थाली में 12 नान देखकर परेशान होती। और कोई नॉर्मल 12 नान खाता नहीं ना, तो मुझे इसलिए आपकी याद आई। मैं भी नहीं खाती। आई वॉज मिसिंग यू इन कॉमेंट्स। और दिखाइए। अरे यार, अरे आइए सर। अलाया आजकल बड़ा कमाल का काम कर रही है। पिछले साल फ्रेडी बड़ी कमाल की फिल्म थी अलाया। आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस उसके लिए। थैंक यू। और अभी यूटर्न जो है इस नाम से सुपर नेचुरल मूवी जो कर रही है, आपने डायरेक्टर से बोला नहीं मेरे प्यार मोहब्बत करने के टाइम पे आप कहाँ मेरे पीछे भूत पिशाच भगा रहे हो? कोई पता नहीं क्यों मुझे ऐसे सारे फिल्में मिलते जाते हैं जहाँ मुझे आइदर कुछ फैमिली क्राइसिस हो रहा है फिल्म में, या कोई भूत है फिल्म में, या कोई डेंटिस्ट है जो स्टॉकर है, और फिर मैं एंड में फिर विलन बन जाती हूँ। पता नहीं मुझे ऐसे तरीके से फिल्में मिलते ही जाते हैं। आपका मुझे भी लव स्टोरी करना है। लव स्टोरी करने का मन है जो जरूर मिलेगी बेसिकली। जो आप चाहते हो भी जाता है। पूजा आपकी जो पहली फिल्म आई थी विश्वकन्या, यू सॉ इट? हाँ मैंने देखी ना विश्वकन्या। सॉरी नहीं, आप बहुत प्यारी लग रही थी उसमें। पता है अलाया जब मेरी पिक्चर देखती है वो इतनी हंसती रहती है। नहीं एक्चुअली मम्मी ने हमें देखने दिया नहीं था। शी हैड ओनली शोन अस जो जीता वही सिकंदर। उसके अलावा मम्मी ने कभी नहीं बोला कि हाँ क्लेवर ऑफ हर जस्ट टू शो। शी वाज लाइक आई वाज लाइक सम अदर फिल्म ऑफ योर्स पुट ऑन। नहीं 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 और कुछ है नहीं, और कुछ है नहीं, मेरे पास डीवीडीज नहीं है ये वो। तो एक दिन उनका बर्थडे था और हम सब गोवा में थे, और मैं और मेरे भाई ने पता नहीं कहाँ से ढूंढ ढूंढ के हमने सारे क्लिप्स निकाले ओल्ड फिल्म से, ओल्ड गाने से और सब कुछ, और हमने मम्मी को वो सब पेश कर दिया, और मम्मी इतनी एम्बैरस्ड हो गई थी और हम सब इतने हंस रहे थे। एक दिन वो बैठ के उन्होंने कहा कि वी वांट टू वॉच दिस फिल्म विथ यू। मैंने कहा नहीं नहीं नहीं, देयर इज नो नीड, नो नीड, नो नीड। वो साथ में मुझे बिठा के अलाया एक साइड, उमर एक साइड बैठ के इतना हंसे दोनों हर सीन पर। आई फील सो मामा क्लासेस तो कर लेते। लेकिन बड़ी बात यह है कि आप अगर अपना काम शिद्दत से करते हैं, आपके काम की तारीफ होनी चाहिए। जैसे मैंने विश्वकर्ण की भी बात की थी, आपने बहुत अच्छा काम किया था उसमें, पर आप इतनी प्यारी लगी थी उसमें। कोई ऐसा फैन मिला क्रेजी उस फिल्म के बाद जिसने कहा हो कि विश्वकर्ण्या डस डस के मार दो मुझे? मेरे बहुत सारे क्रेजी फैंस थे। वो जमाने में मोबाइल फोन्स नहीं थे, इंस्टाग्राम नहीं था, तो लोग पर्सनली रीच आउट करते थे। मेरा एक क्रेजी फैन था, उसका नाम उन्होंने खुद रखा था अनायस अनायस, क्योंकि वो टाइम वो मेरा फेवरेट परफ्यूम था। अच्छा। उन्होंने कहा आई वॉन्ट टू बी क्लोजेस्ट टू योर बॉडी करके बोलता था, एंड वेरी क्रीपी। और वो मुझे एक दिन में कुछ 1000 बार फोन करता रहता था। आई डोंट नो हाउ ही गॉट माई नंबर। उसके बाद मैंने कंप्लेंट किया था फोन डिपार्टमेंट में, तो उन्होंने बोला हम टैप कर लेंगे आपका लाइन को, जब वो फोन करेंगे तो आप टक टक करना, फोन अलार्म ट्रिगर हो जाएगा एक्सचेंज में। एंड वो जैसे बात करते थे, आई वुड डू दैट डिस्कनेक्टिंग ट्वाइस, एक्सचेंज में वो अलार्म बजता था और उनको आवाज़ आती थी कट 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 कट, और वो कहता था ओ आप मुझे ट्रेस करना चाहते हो, आप ट्रेस नहीं कर पाओगे मुझे। फिर वो खून में लिखता था, यू नो। फिर एक दिन एक बिकिनी ऑक्शन हुआ था, मेरा लुटेरे का बिकिनी ऑक्शन में चला गया था। उन्होंने खरीदा वो बिकिनी को, एंड दे सेड व्हाई हैव यू बॉट दिस बिकिनी? ही सेड इफ आई कांट हैव हर, एट लीस्ट आई कैन हैव हर बिकिनी। फिर वो आई नो क्रेजी, देन एक दिन घंटी बजी एंड ही वॉक्स थ्रू द डोर होल्डिंग माय बिकिनी इन हिज हैंड लाइक दिस। आई वाज सो स्कैर्ड। मम्मी थी, मेरे भाई थे, दे वर लाइक व्हाट इज दिस? मैंने उनको प्यार से बिठाया, समझाया, लिसन आई डोंट वांट टू गो टू द पुलिस, आपका प्यार मोहब्बत इज वेरी वेरी पॉजिटिव। I'm sure आप बहुत बार मेरी पिक्चर को देख चुकी है शायद, you know, इसलिए इतने टिकटें बिकी है आपने, शायद 100 बार खुद आपने देखी होगी। एंड जब तक मेरी शादी हुई वो मेरा पीछा नहीं छोड़े थे। इट वॉज जस्ट नॉन स्टॉप, आई हैड क्रेजी फैन, दे वुड डू द वियर्डेस्ट थिंग्स, मेनी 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 फैंस, बट वो जमाना अलग जमाना था। कबीर सर, जब आपको लड़कियां फोन करती थी आप तो नहीं करते होंगे पुलिस कंप्लेंट? ऐसी कोई शिकायत नहीं करता था मैं। क्यों करूं? हाँ बिल्कुल अच्छी बात है। कबीर सर आपका खून भरी मांग में ना हमें वो सीन बड़ा खतरनाक सा जिसमें आप नाव में बैठे और रेखा जी को धक्का दे देते हो। आपको पता है बेड़ा घाट में जहाँ पे आपने शूट किया था वहाँ पे टूरिस्ट आते हैं ना, तो नाव जो चलाते हैं वो लोगों को दिखाते हैं कि यही वो जगह है जहाँ कबीर बेदी जी ने रेखा को धक्का दिया था। तो जब ये बात सुनती ना लेडीज जो अपने पतियों के साथ गई होती हैं,
वो फिर पति का हाथ छोड़ के ना चप्पू को पकड़ देती है कि कहीं मेरा पति भी ना मुझे धक्का दे। उस फिल्म के बाद कभी रेखा जी के फैंस ने किसी ने आके आपको बोला कि आपने गलत किया कबीर साहब? कुछ लोगों ने कुछ ऐसी बातें की, लेकिन मैंने कहा कि रेखा ने मुझे माफ कर दिया तो आप भी मुझे माफ कर दीजिए। कबीर सर, हमने आपकी जो बुक है उसमें हमने कुछ आपकी फोटोग्राफ्स देखी हैं जिसमें आप राजीव गांधी और संजय गांधी जी के साथ खेलते हुए नजर आ रहे हैं। तो आप बचपन से उनके दोस्त थे क्या? आपके खेलते खेलते बॉल चली गई थी उनके घर में, मतलब आप साथ में पढ़ते थे एक स्कूल में? साथ में पढ़ते थे एक स्कूल में, पहला स्कूल था मेरे दिल्ली में, और राजीव मेरे से एक साल बड़ा था, संजय एक साल छोटा, और अच्छी दोस्ती हो गई, घर बुलाते थे और फिर उनके फुटबॉल के साथ खेलते थे। अच्छा जी। और दोस्त हमेशा रहे। जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने तो मैं उनको मिलने गया। अच्छा जी। तो खड़ा था वेटिंग रूम में, राजीव ने दरवाजा खोला, वहाँ सारे मिनिस्टर बैठे हुए थे, क्या कबीर कम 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 कम। तो मैं अंदर चला गया, दरवाज़ा बंद किया, प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में ऐसा एक्सपेंस करके दिखाया और कहा, कहाँ फंस गए यार? राजीव प्राइम मिनिस्टर यार, सीरियस हो जाओ। तो मेरे दोस्तों, उसने कहा, तो मेरे दोस्तों सीरियस होने की बात मत करो, सब मुझे कहते हैं सीरियस हो जाओ, तो ऐसा मत कहो, मजे की बातें करें। तो मजे की बातें करके निकले वहां से। हाँ, एक्चुअली कोई प्राइम मिनिस्टर भी बन जाए, अंदर से इंसान तो है, बट कितने मजेदार किस्से कबीर सर आपके। वाह, बहुत से किस्से। मैं आपकी बुक आई थी प्रवीण जी के पास है भी, मैं लोगों को दिखाना चाहता हूँ। पहले तो फ्रंट पेज पे जो कवर पेज पे आपकी फोटो है वो कितनी खूबसूरत है, आप इसको जरा क्लोजअप करके दिखाइए। इसकी इटालियन एडिशन भी रिलीज हुई है जो वेनिस फिल्म फेस्टिवल में बुक ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीती है। माय गॉड। और यहाँ जब यहाँ रिलीज हुई तो अमेज़न की मोस्ट पॉपुलर बुक का पुरस्कार जीती है। सो आई एम वेरी ग्रेटफुल कि इतने लोगों ने मेरी किताब खरीदी है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि सब मेरी स्टोरी जान जाए, उम्मीद करता हूँ पढ़ेंगे। और ये भी एक खूबसूरती है इस किताब की कि अगर आप पहला चैप्टर अगर पढ़ना शुरू करेंगे उसके बाद आपको इसकी लत लग जाएगी और आप पूरी ही पढ़ के छोड़ेंगे, इतने मजेदार किस्से हैं। थैंक यू फॉर दिस बुक कबीर सर। थैंक यू कबीर। पूजा, आप अपने कॉलम के जरिए लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करती थी ना, ये पेपर में अभी भी तो, करती हूं। अभी भी करती है, तो लोगों को ये कुछ सवाल है, तो जो भी आप पूजा जिसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करना चाहती हैं आप अपना हाथ खड़ा कर सकते हैं, आपको माइक दे दिया जाएगा। जी भाई साहब, लो जी मेल क्वेश्चन आएगा। हेलो एवरीवन सर, मेरा नाम अर्षद है, मैं मैनपुरी से हूँ। जी जी सर, मेरा सवाल पूजा मैम से है। मैम, मेरी वाइफ है ना, वो फेसबुक पे अपने फ्रेंड्स की फोटो देखती है कि वो अपने हस्बैंड के संग गोवा गए हैं, कहीं मनाली घूमने गए हैं, तो मुझसे भी झगड़ती है कि मुझे भी घूमने ले जाओ, मुझे भी घूमने जाना है, तो मैम उसके लिए कोई सॉल्यूशन बताइए प्लीज। उनको लेके जाओ। नहीं मैम, असल में टाइम नहीं रहता है, ऑफिस से छुट्टी नहीं मिल पाती है, तो मैम उसको कुछ समझाइए कि टाइम नहीं है, तो थोड़ा रुक के जाना, अभी शादी को 1.5 साल ही हुआ है, अभी टाइम है, चले जाएंगे। शादी के 1-2 साल तो चलो घर में ही बीत जाते हैं, वो पता ही नहीं चलता। किसी का भी मन नहीं होता बाहर जाने का। मतलब क्या करें इसका तो इलाज है। मेरी वाइफ भी संग में आई है, आप उनको कुछ समझाइए मैम। हेलो, लेके तो आए हैं आज बाहर, है ना आज? जी नमस्ते जी, कैसी हैं आप? जी अच्छी हूँ। क्या करना है गोवा जाके? घूमना है, देखना। ये भाई साहब नहीं लेके जाते आपको बाहर कहीं? सर ये मुझे कहीं भी नहीं लेके जाते हैं। आज तो लेके आए यहाँ पे आज? जी सर यही आई हूँ आज मैं। हनीमून पे गए थे आप बाहर? नहीं मैम, आज आए, अब लेके आए मुंबई। 1.5 साल बाद आप यहाँ आए, हनीमून मना रहे हैं यहाँ पर आप? फिर तो वाकई शिकायत करना जायज है। मैं ऑफिस से छुट्टी में टाइम नहीं मिलता ना, अब छुट्टी लेके आए हैं। ऐसी कौन सी ऑफिस है जो 1.5 साल से छुट्टी नहीं मिली तुम्हें यार? है? क्यों नहीं छुट्टी मिलती आपको? सर बॉस छुट्टी नहीं देता है। बॉस की बीवी है? यस सर है। सर वो मेरे ऊपर ऑफिस छोड़ के ना वो खुद घूमने निकल जाते हैं। अच्छा, तो खुद अपनी बीवी के साथ ही जाते हैं? पता नहीं सर। बॉस का कुछ ढूंढो ऐसी चीज कि आपको छुट्टी देने में थोड़ा आनाकानी ना करे, ऐसा बॉस कोई वीडियो, वीडियो निकाल लो बॉस का। ये सही रहेगा। मुंबई आप घूमने आए कि रहते हो मुंबई में? सर घूमने आए। अच्छा जी, कितने दिन हो गए? सर अभी दूसरा दिन है सर। दूसरा दिन है? पहले आपके शो पे ही आए सर। शुक्रिया ब्रदर। और क्या क्या देखा? सर अभी तो कुछ नहीं, आपके शो पे आए। नहीं तो दूसरा दिन है ना, पहले दिन क्या किया? नहीं सर पहले दिन तो रेस्ट किया ना, आके थक गए दूर से आए। अच्छा, यहाँ ला के भी होटल से बाहर नहीं निकाला? चलिए आप घूमिए फिरिए, एंजॉय कीजिए, बहुत बहुत धन्यवाद शो में आने के लिए।
और कोई हमारे दोस्त? जी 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 भाई साहब। हेलो एवरीवन। हाय हाय कपिल। हेलो सर। मेरा प्रॉब्लम यह है कि मेरी वाइफ मुझ पे डाउट करती रहती है। डाउट तो मुझे भी आप पे है। उठते सारी जो इन्होंने किया ना, हाय तो रंजीत साहब की याद आ गई मुझे। ऐसे इन्होंने किया कुछ? आपका नाम क्या है? नाम माय नेम इज श्रेयस एंड आई एम कमिंग फ्रॉम कांदीवली। अच्छा अच्छा जी सर, वेलकम वेलकम। रात को जब भी ऑफिस से वापस आता हूँ तो हग करती है। अच्छा, लेकिन हग के अंदर ऐसा लगता है कि प्यार कम लेकिन वो सीआईडी वाली फीलिंग थोड़ी रहती है। कि शर्ट से कुछ ढूंढना चाहती है कि कोई सुबह जो परफ्यूम लगाया था उससे कोई अलग अलग परफ्यूम की खुशबू तो नहीं आ रही, ऐसा कुछ ढूंढने का ट्राई कर रही है, ऐसा लग रही है। ऑफिस के काम से कभी लेट हो गया तो डाउट होता है, कभी मोबाइल पे कुछ रात को सोशल मीडिया पे है, ऑफिस का काम कर रहे हैं, कुछ वो कर रहे हैं, तो भी उसको डाउट होता है कि भाई मोबाइल पे क्या कर रहा है, इतनी लेट तक क्या कर रहा है। तो पूजा जी, मुझे क्या करना चाहिए कि उसका डाउट वंस फॉर ऑल वो खत्म हो जावे, उसको यकीन हो जावे कि नहीं भाई ये जो बाल गए हैं उसके प्यार में ही गए हैं और लाइफ में कोई भी नहीं है, उतना खाली मुझे यकीन दिलाना है, मैं क्या कर सकता हूँ? मैं तो कहता हूँ किस दिन पकड़े ही जाओ, बात ही खत्म करो। आपकी वाइफ आई है आपके साथ? यस यस शी इज हियर। हेलो मैम। हेलो सर, आई एम नेहा। हेलो नेहा जी। एंड वो कहते हैं ना कि कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं होती है। कॉलेज में बहुत सारी गर्लफ्रेंड्स थी। अच्छा, आप कॉलेज टाइम से एक दूसरे को जानते हैं? हाँ, और उनमें से एक मैं भी थी। अच्छा जी। अब वाइफ हूँ जी, बट आई नो हिम सो शक करना बनता है। और ये जो इंस्टाग्राम पे काम होता है ऐसे कैसे होता है रात को? इंस्टाग्राम पे काम करते हैं आप? रात को कभी कोई क्लाइंट के साथ में बात होती है इंस्टाग्राम पे, कोई सोशल मीडिया पे भी फ्रेंड्स के साथ इधर उधर बातें करते हैं, उसका मतलब ये थोड़ी है कि भाई शादी किया तो अभी कोई सोशल साइट पे मत जाएंगे, फ्रेंड से नहीं मिलेंगे, इसे yeah. बात नहीं करेंगे, दैट इज आप माइक देके ना इधर रख के आप बाहर जाके लड़ लो बाहर। पर ये मजाक में बोल रहे हैं, वैसे ही मस्ती मजाक के लिए, पर दोनों साथ में आए हैं तो बड़े प्यारे हैं आप दोनों, बड़ी मजेदार बातें करते हैं आप, शुक्रिया। और कोई हमारे दोस्त? जी मैडम। हेलो कपिल सर। हेलो। हेलो एवरीवन, मेरा नाम पारुल है और मैं नोएडा से आई हूँ। मेरा क्वेश्चन पूजा जी से है। पूजा जी, आप इतनी अच्छी सलाह देती है रिश्तों के बारे में, तो मुझे प्लीज़ एक सलाह दीजिए। मेरे हस्बैंड के पास मेरे लिए बिल्कुल टाइम नहीं है, सी आज वो मेरे साथ भी नहीं है। तो आप प्लीज़ ऐसा बताइए कि मैं वो मेरे साथ कितना समय स्पेंड करें कि जो ये प्यार की च्युइंगम है इसकी कभी मिठास जाए भी ना और कभी फीकी भी ना पड़े। ओके, थैंक यू फॉर द क्वेश्चन। यू नो, एक किताब है लैंग्वेजेस ऑफ लव, और हर एक का एक्सप्रेशन ऑफ लव जो होता है अलग ढंग से होता है। कोई जो है सात टाइम निभाने से अपना लव दिखाता है, कोई जो है बाहर जाके, घर के बाहर जाके मेहनत खून पसीना बहा के कमाई करके वो पैसे लेके आता है आपके लिए और वो उसका लव होता है। So I think you should appreciate every step और हर चीज़ को positively देखना। अगर वो घर पर है तो वो time को इतना important बनाइएगा कि it matters। लेकिन मैं कुछ बताना चाहती हूँ, मेरे husband का तो work from home है तो और उसके बाद फिर football देखते हैं, मेरे लिए तो उनके पास बिल्कुल टाइम नहीं है। आप फुटबॉल खेलना शुरू कर दिया करो जब भी कोई काम करना है। मैं भी यही सोच रही हूँ कि हाँ फुटबॉल। आप भी जॉब करती हैं? आप हाउसवाइफ हैं, आप भी ये जॉब करती हैं? आप भी? मैं भी जॉब करती हूँ। आप जॉब करती हैं? जी मैं। तो कह रही हैं कि टाइम वो नहीं दे रहे। मैं पार्ट टाइम करती हूँ। अच्छा जी। मेरा 4 साल का बेटा है, अब तो वो भी बेचारा कहने लग गया कि पापा जरा कैब बुक कर दो, मम्मा और मुझे जाना है। देखिए 4 साल का बेटा है, टाइम तो दिया ही होगा भाई साहब ने। नहीं, मतलब 9 साल की शादी में 4 साल का बेटा है मेरा। तो आप 9 साल की शादी में 10 बच्चे चाहिए थे, मतलब क्या? सर आप बताइए, 2 साल की शादी में आपके तो खुद के 2 बच्चे हैं। हाँ जी। मेरी 9 साल मेरी तो 9 साल की शादी में 1 बच्चा है, तो आप बताइए। मेरा शो भी हफ्ते में 2 दिन आता है ना,
पांच दिन में, पर आपके तो 24 घंटे घर पे एक्चुअली। शक्ल नहीं देखना चाह रहे वो हमारी। वो कौन से डिपार्टमेंट में काम करते हैं? वर्क फ्रॉम होम आईटी में करते हैं, इंजीनियर है वो। अच्छा। लेकिन जब भी मैं सोचती हूँ चलो उनके रूम में चली जाऊँ, चलो एक कप बैठ के चाय पी ले साथ में, तो कहते हैं मेरी मीटिंग शुरू होने वाली है। अच्छा बाद में बात करते हैं। एक बार छुप के उनकी मीटिंग देखो जरा किसके साथ करते हैं। शुक्रिया पारुल, थैंक यू सो मच। एक बार जोरदार ताले हो जाए कबीर बेदी साहब के लिए, पूजा और अलाया के लिए। आइए प्लीज। कबीर सर, पूजा, अलाया, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और बहुत अच्छा लगा आपसे बातें करके, आपके मजेदार किस्से सुन के। आई होप आपने भी एंजॉय किया होगा। शुक्रिया दोस्तों। और आप सब लोग जितने भी दर्शक हमें टीवी पे देख रहे हैं, ऐसे खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। गुड नाइट, शुभ रात्रि, शब खैर, थैंक यू। For more updates, subscribe to our channel. Click the show links and enjoy watching the videos.